जंगल का गाने वाला तोता। एक सरसब्जो शादाब जंगल में एक नन्हा सा प्यारा तोता रहता था। उसके पर चमकदार सब्ज थे और आंखों में शरारत भरी चमक थी। हर सुबह वो खुशी खुशी आसमान में उड़ता, दरख्तों के गिर्द चक्कर लगाता और मीठे मीठे गाने गाता। उड़ते उड़ते वो कभी तितलियों के साथ खेलता, कभी शाख पर बैठकर प्यारी सी चूं चूं की धुन छेड़ देता। जंगल के सारे जानवर उसके गानों से खुश हो जाते और हंसी खुशी झूमने लगते। शाम होते ही तोता सबसे ऊंचे दरख्त पर बैठकर अपना आखिरी गीत गाता और मुस्कुराकर सोचता, खुशी बांटने से ही खुशी बढ़ती है।